अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम डिस्कस करेंगे अल्फ़ाबेट्स के बारे में और साथ ही इसकी कुछ टाइप्स के बारे में हम आज पढ़ने वाले हैं। अल्फ़ाबेट्स अल्फ़ाबेट्स क्या होते हैं? अ सिस्टम ऑफ लेटर्स ऑफ अ लैंग्वेज रिटन इन देयर प्रॉपर ऑर्डर। किसी भी लैंग्वेज के लेटर्स को प्रॉपर ऑर्डर में लिख देना अल्फ़ाबेट्स कहलाता है। अल्फ़ाबेट की अरेंजमेंट को सिस्टमैटिक ऑर्डर भी कहते हैं क्योंकि ये सिस्टमैटिकली अरेंज किए जाते हैं। इसकी एग्जांपल्स में देखिए, हमारे पास जो इंग्लिश के लेटर्स हैं वो ये हैं: ए, बी, सी, डी, ई, एफ, जी, एच, आई, जे, के, एल, एम, एन, ओ, पी, क्यू, आर, एस, टी, यू, वी, डब्ल्यू, एक्स, वाई, जी। ये हैं ए टू जी 26 इंग्लिश के लेटर्स। इंग्लिश में 26 लेटर्स हैं और ये सारे लेटर्स अल्फ़ाबेट्स कहलाते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं अपर केस लेटर्स और लोअर केस लेटर्स। अल्फ़ाबेट्स दो तरह के होते हैं अकॉर्डिंग टू देयर साइज। साइज के हिसाब से अल्फ़ाबेट्स दो तरह के होते हैं। जो लार्ज इन साइज हैं वो अपर केस लेटर्स कहलाते हैं या कैपिटल लेटर्स कहलाते हैं, और जो स्मॉल इन साइज लेटर्स हैं वो लोअर केस लेटर्स कहलाएंगे या स्मॉल लेटर्स कहलाएंगे। तो अल्फ़ाबेट्स साइज के हिसाब से दो तरह से हैं, वो हमने देख लिए। अल्फ़ाबेट के जो 26 लेटर्स हैं उनको हम ऑन द बेसिस ऑफ साउंड हम दो तरह से डिवाइड कर सकते हैं। नंबर 1 वॉवल्स, नंबर 2 कॉन्सोनेंट। दो काइंड्स हैं ऑन द बेसिस ऑफ साउंड, वॉवल्स एंड कॉन्सोनेंट्स। वॉवल्स 26 लेटर्स में से 5 वॉवल्स कहलाएंगे और कॉन्सोनेंट बाकी के जो 21 लेटर्स हैं वो लेटर्स कॉन्सोनेंट कहलाएंगे। 5 वॉवल्स 20 वॉवल साउंड प्रोड्यूस करते हैं और जो 21 कॉन्सोनेंट है वो 24 साउंड्स प्रोड्यूस करते हैं। 21 लेटर्स कॉन्सोनेंट 24 साउंड्स प्रोड्यूस करते हैं और 5 वॉवल लेटर्स 20 साउंड प्रोड्यूस करते हैं। वॉवल्स जो हैं वो ए, ई, आई, ओ, यू। These 5 letters are called vowels and the remaining 21 letters are called consonants. वो letters भी यहाँ पर दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं। 21 letters हैं, ये letters consonant कहलाते हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ऐसी कौन सी स्पेशलिटी है, ऐसी कौन सी वजह है जिसकी वजह से हम इन 5 लेटर्स को डिफरेंट कैटेगरी में रखते हैं और इन 21 लेटर्स को हम एक अलग कैटेगरी में रखते हैं। इनको हम वॉवल्स का नाम देते हैं और इनको हम कॉन्सोनेंट से जानते हैं। तो ऐसी क्या वजह है जिसकी वजह से हमने ये साउंड की बेस पर दो कैटेगरी बनाई है? ऐसी कौन सी स्पेशलिटी है इनके साउंड्स में? The letters which are pronounced without contact of tongue, teeth और lips। ऐसे letters जिनको जब हम प्रोनाउंस करते हैं, जब बोला जाता है इन लेटर्स को, तो हमारे जो माउथ पार्ट्स हैं जिनमें टंग, टीथ और लिप्स कांटेक्ट में नहीं आती, एक दूसरे के साथ नहीं मिलते, जब हम बोलते हैं इन लेटर्स को तो हमारा मुंह खुला का खुला रह जाता है। ये हमारे माउथ पार्ट्स जो हैं ये एक दूसरे के कांटेक्ट में नहीं आते, इसीलिए हम इनको वॉवल्स कहते हैं। आप बोलकर देखें, ए, ई, आई, ओ, यू। तो जब इन लेटर्स को प्रोनाउंस किया जाता है हमारे कुछ माउथ पार्ट्स हैं जो एक दूसरे के कांटेक्ट में नहीं आते, इसलिए हम इनको वॉवल कहते हैं। उसके बाद कॉन्सोनेंट्स जो है वो वॉवल के अलावा जितने लेटर्स हैं वो सारे कॉन्सोनेंट हैं। जब इन कॉन्सोनेंट को प्रोनाउंस किया जाता है तो टंग, टीथ और लिप्स ये एक दूसरे के कांटेक्ट में आ जाते हैं। जैसे बी, बी जब बोलेंगे तो हमारे अपर और लोअर दोनों लिप्स एक दूसरे के साथ मिल जाएंगे, इसलिए ये कॉन्सोनेंट कहलाता है। उसके अलावा सी, जब सी बोलते हैं तो हमारी जो टंग है वो हमारे अपर जॉ, टीथ के अपर जॉ के साथ मिल जाती है, इसीलिए ये कॉन्सोनेंट कहलाता है। इसी तरह से सारे कॉन्सोनेंट बोले जाते हैं। जब कॉन्सोनेंट प्रोनाउंस की जाते हैं तो टंग, टीथ और लिप्स एक दूसरे के कांटेक्ट में आते हैं, इसीलिए इनको हम कॉन्सोनेंट कहते हैं। सिंपल इसकी डेफिनेशन हम यूं कह सकते हैं कि वॉवल्स के अलावा जितने भी लेटर्स हैं वो सारे कॉन्सोनेंट कहलाएंगे। एग्जांपल्स देखते हैं इनकी।
फर्स्ट एग्जाम्पल है हैट। हैट में एच कॉन्सोनेंट है, ए वॉवल है, टी कॉन्सोनेंट है। उसके अलावा नेक्स्ट एग्जाम्पल है बेड। बेड में बी कॉन्सोनेंट है, ई वॉवल है, डी कॉन्सोनेंट है। पिग। पिग में पी कॉन्सोनेंट है, आई वॉवल है, जी कॉन्सोनेंट है। हॉट में एच कॉन्सोनेंट है, ओ वॉवल है, टी कॉन्सोनेंट है। सन में एस कॉन्सोनेंट है, यू वॉवल है, एन कॉन्सोनेंट है। रोड में आर कॉन्सोनेंट है, यहाँ पर दो वॉवल एक साथ यूज हुए हैं, ओ और ए, ये दोनों ही वॉवल्स हैं, और डी कॉन्सोनेंट यूज हुआ है। बाउंड, बी कॉन्सोनेंट है, ओ और यू ये दोनों वॉवल्स हैं, एन और डी ये दोनों कॉन्सोनेंट्स हैं। तो जितनी भी हमने एग्जांपल्स देखी हैं उनमें हमें ये आइडिया हो गया है कि इंग्लिश के जितने भी वर्ड्स हैं हर एक वर्ड में वॉवल का होना मस्ट है। वॉवल के बगैर कोई भी वर्ड कंप्लीट नहीं होगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पर देखिए हैट। हैट में ए के आने से एच जो है वो ये का साउंड दे रहा है, लेकिन अगर यहाँ पर ए नहीं होगा एच और टी होगा तो देखें क्या साउंड बनेगा। क्या प्रोनाउंस कर सकते हैं इसको? नहीं कर पाएंगे प्रोनाउंस, इसीलिए वॉवल्स का होना मस्ट। उसके बाद आते हैं सेमी वॉवल्स। सेमी मीन्स हाफ। ऐसे लेटर्स जो वॉवल का काम भी करते हैं, जो कॉन्सोनेंट का काम भी करते हैं। और ऐसा कौन सा लेटर है? वो है वाई। वाई कॉन्सोनेंट भी है और वॉवल भी है। वैसे तो ये कॉन्सोनेंट कंसीडर किया जाता है, लेकिन कभी कभी ये वाई वॉवल का भी काम करता है। आइए कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। स्काई। स्काई में वाई आई का साउंड दे रहा है, इसलिए यहाँ पर वॉवल है। एस और के ये दो कॉन्सोनेंट्स हैं और वाई वॉवल यूज हुआ है। उसके अलावा बाय। बाय में भी वाई आई का साउंड दे रहा है। ड्राई। ड्राई में भी वाई आई का साउंड दे रहा है। फ्राई। फ्राई में भी वाई आई का साउंड दे रहा है। फ्लाई। फ्लाई में भी वाई आई का साउंड दे रहा है। उसके अलावा माई। माई में भी वाई आई का साउंड दे रहा है। प्ले। प्ले में वाई ए का साउंड दे रहा है। शाय। शाय में भी वाई आई का साउंड दे रहा है। ट्रॉय में भी वाई आई का साउंड दे रहा है। एंग्री यहाँ पर वाई ई का साउंड दे रहा है। ई भी वॉवल है, इसलिए यहाँ पर वाई वॉवल के तौर पर यूज हुआ है। बायोलॉजी यहाँ पर भी वाई ई का साउंड दे रहा है। ब्यूटी। ब्यूटी में भी वाई ई का साउंड दे रहा है। सिटी यहाँ पर भी वाई ई का साउंड दे रहा है। सिलेंडर यहाँ पर भी वाई ई का साउंड दे रहा है। पिटी यहाँ पर भी वाई ई का साउंड दे रहा है। ई का भी कह सकते हैं या आई का भी कह सकते हैं, क्योंकि आई भी ई का साउंड देता है। क्राई। क्राई भी आई का साउंड दे रहा है। वाई। वाई आई का साउंड दे रहा है। ये थी वॉवल की एग्जांपल्स। उसके अलावा कॉन्सोनेंट्स कौन कौन से हैं जिनमें वाई यूज किया जाता है? फॉर एग्जाम्पल येलो। येलो में वाई ये का साउंड दे रहा है। तो बेसिकली जो वाई है वो उर्दू अल्फाबेट ये का साउंड देता है, इसलिए यहाँ पर ये कॉन्सोनेंट के तौर पर यूज हुआ है। वाई यहाँ पर यू में भी ये का साउंड दे रहा है। ये इसमें भी वाई ये का साउंड दे रहा है। लॉयल इसमें भी वाई ये का ही साउंड दे रहा है, इसीलिए यहाँ पर वाई कॉन्सोनेंट के तौर पर यूज हुआ है। अगर वाई किसी भी वर्ड के स्टार्ट में यूज होगा तो वो वाई कॉन्सोनेंट ही कंसीडर होगा, क्योंकि वो ये का साउंड देगा। कॉन्सोनेंट साउंड्स। कॉन्सोनेंट्स हैं कुछ, उनके साउंड्स को पढ़ रहे हैं हम अब। बी। बी उर्दू हरूफ में बे का साउंड देता है। एग्जाम्पल्स में बैट, बी, बे, बे का साउंड दे रहा है। बैग, बे का साउंड दे रहा है। रैबिट, रैबिट में भी बी बे का साउंड दे रहा है। बिग, बिग में भी बे का साउंड दे रहा है। टेबल, बे का साउंड आ रहा है। बन, बे का साउंड आ रहा है। बास्केट, बे का साउंड आ रहा है। तो इंग्लिश अल्फाबेट बी उर्दू हरूफ ताजी में बे का साउंड प्रोड्यूस करता है। उसके अलावा डी डाल का साउंड देता है। फॉर एग्जाम्पल डे, डॉग, डॉल, डियर, डोर, सेट, बंडल। यहाँ पर डी डाल का साउंड प्रोड्यूस कर रहा है। नेक्स्ट है एफ। एफ फे का साउंड देता है। एफ इंग्लिश का लेटर एफ उर्दू में फे का साउंड प्रोड्यूस करता है। फॉर एग्जाम्पल फास्ट, फिश, फोटो, फूड, फैट, फ्लावर, सफर।
इंग्लिश लेटर जी उर्दू में गाफ का साउंड प्रोड्यूस करता है। फॉर एग्जाम्पल गेट, यहाँ पर ग का साउंड आ रहा है। गर्ल, गैप, गार्डन, गो, गेट, गेम। एच हे का साउंड प्रोड्यूस करता है, लाइक हैट, हाई, होल्ड, हु, हीट, हाइट, हिम। जे लेटर जीन का साउंड प्रोड्यूस करता है, जैसे जैम, जूस, जेंटल। यहाँ पर जी यूज हुआ है लेकिन ये जे का साउंड, जीन का साउंड प्रोड्यूस किया है इसने। जेल, जज, जग, जस्टिस। के काफ का साउंड प्रोड्यूस करता है, जैसे की, स्कूल। यहाँ पर सी एच, ये दोनों काफ का साउंड प्रोड्यूस करते हैं। उसके अलावा कैट, काइट, कार, लैक, लाइक। एल लाम का साउंड प्रोड्यूस करता है, जैसे लाइट, लेक, ले, बेल, फ्लाई, सेल, सेलिब्रेट। एम मीम का साउंड प्रोड्यूस करता है, लाइक मनी, टोमेटो, monkey, Tom, must, man, meat। एन नून का साउंड प्रोड्यूस करता है, जैसे नेम, नो, नेस्ट, माइन, नाइन, सनी, नाइट। पी पे का साउंड प्रोड्यूस करता है, जैसे पिन, पेयर, एप्पल, पा, प्ले, पार्ट, पेन। आर रे का साउंड प्रोड्यूस करता है, रैट, राइट, राइट। ये राइट लिखने वाला है और ये दूसरा राइट दुरुस्त वाला। रीड, रॉन्ग, ब्रिंग, पेयर। इंग्लिश लेटर एस उर्दू लेटर सीन का साउंड देता है, जैसे सिंग, सर्कल। यहाँ पर सी सीन का साउंड दे रहा है। से, सन, क्रॉस, ग्लास, क्रिसमस। टी टे का साउंड देता है, जैसे टी, टेल, टाइगर, बटन, टॉल, ट्री, टब। वी वॉ का साउंड देता है, जैसे वैन, वैली, वैल्यू, वॉट, लवली, वोल्ट। डब्ल्यू ये भी वॉ का साउंड देता है, लेकिन दोनों में फर्क क्या है, यहाँ पर हम होंठों को गोल करके बोलते हैं, जैसे वेट, वाटर, वार, वरी, वेट, वाइट, विल, वेस्ट। वाई ये का साउंड प्रोड्यूस करता है, जैसे यस, यॉक, येलो, यूर, यंग, यूथ। यहाँ पर ये वाई कॉन्सोनेंट के तौर पर यूज हो रहा है। जी जेड जे का साउंड प्रोड्यूस करता है, जैसे जीरो, जेब्रा, चीज, जू, जिप। सी एच ये दो लेटर्स मिलकर एक साउंड प्रोड्यूस करते हैं, चे का। सी एच ये दोनों लेटर्स चे का साउंड देते हैं, जैसे चिन, चीट, चेयर, टच, चर्च, मैच। उसके अलावा एस एच ये दो लेटर्स शीन का साउंड देते हैं, जैसे शाइन, शिप, पेशेंट, नेशन, स्टेशन, रेशियो। ये जो एंड वाली फोर एग्जांपल्स हैं, यहाँ पर टी आई ई या टी आई ये दो लेटर्स शीन का साउंड दे रहे हैं, तो ये टी आई ई या टी आई ओ भी शीन का साउंड देते हैं। उसके अलावा टी एच यहाँ पर ये थे का साउंड प्रोड्यूस कर रहा है, जैसे थिंक, थ, थिंग, थैंक्स, साउथ, माउथ, थ्रू। यहाँ पर ये थे का साउंड प्रोड्यूस कर रहा है। उसके अलावा एनजी ये अंग, अलिफ, नून, गाफ, इन तीनों का एक साथ साउंड देता है अंग, जैसे ब्रिंग, अंग, सिंग, किंग, थिंग, रिंग। जी एच ये से को हम ये पढ़ते हैं, ये का साउंड देता है, जैसे प्लेजर, विजन। उसके बाद है हमारे पास वावल साउंड, जो उर्दू में जबर, जेर और पेश का काम है, वही काम इंग्लिश में इन्हीं वॉवल्स का है। ये वॉवल्स वही जबर, जेर, पेश या अलिफ का काम करते हैं और वर्ड्स को प्रोनाउंस करने में हमारी बहुत हेल्प करते हैं। पहला हमारे पास वावल है ए को हम अलिफ
पढ़िए ए से प्रोनाउंस कर सकते हैं, जैसे मैड, एट, बैन, वेस, ए से भी प्रोनाउंस किया जा सकता है। उसके अलावा ए, दोनों में फर्क क्या है, इसमें कुछ कुछ थोड़ी सी ये की भी आवाज आएगी, इसमें कुछ लाइट सी हल्की सी ये की भी आवाज आती है, जैसे केयर, स्टेयर, डेयर, इनमें ये भी थोड़ा सा प्रोनाउंस हो रहा है। उसके अलावा नेक्स्ट है हमारे पास आ, ए को हम आ करके भी प्रोनाउंस कर सकते हैं, जैसे वाल, बार, वार, जार, आंट, बाल। तो ए को आ करके भी हम प्रोनाउंस कर सकते हैं, यह है ए का साउंड जो ए प्रोड्यूस करता है। उसके अलावा नेक्स्ट है हमारे पास ई का साउंड, ई हमारे पास ए का साउंड भी प्रोड्यूस करता है, जैसे एग, एक्स, नेट, वेल। ई जी का साउंड भी प्रोड्यूस करता है, जैसे सी, ही, सी, टीथ, हील, वीप। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट वोवेल है आई, आई ई का साउंड देता है, जैसे इल, शिप, सीव। यहाँ पर ई का साउंड यूज है, सीव। आई का साउंड भी देता है, जैसे आइस, लाइट, आयरन। यहाँ पर आई यूज हुआ है। उसके अलावा जबर की आवाज भी देता है, जैसे सर, गर्ल। यहाँ पर ये जबर की आवाज दे रहा है। नेक्स्ट है हमारे पास ओ, ओ का साउंड देता है, जैसे सॉफ्ट, सो, फॉक्स, ओपन। इसके अलावा ये पेश की आवाज देता है, जहां पर डबल ओ यूज होता है, दो ओ की आवाज देता है, पेश की आवाज देता है, जैसे लुक, कुक, टुक, गुड। अगला हमारे पास वॉवल है यू पेश की आवाज देता है, जैसे पुश, बुल, पुट। इसके अलावा यू जबर की आवाज भी दे सकता है, जैसे कट, बट, हट, शट, डल, मड, अस, फन, अप। इसके अलावा यू की भी आवाज देता है, जैसे यू, फ्लू, ड्यूटी। यहाँ पर ड्यूटी में यू ही यूज हुआ है, फ्लू में भी यू ही यूज हुआ है, और यू में भी यू ही यूज हुआ है। तो यहाँ पर यू की आवाज दे रही है। ये हमारे पास वॉवल्स के साउंड्स थे। इससे पहले हमने कॉन्सोनेंट के बारे में डिस्कस किया। होप सो आपको आज का लेक्चर अच्छे से समझ आया होगा। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं हमसे। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।